नमस्कार। आज का टॉपिक है कोल्ड कॉफ। कोल्ड कॉफ, कैटरल एंड म्यूकोपुरुलेंट डिस्चार्ज। कोल्ड कॉफ की समस्याएं वेदर चेंज होता है जब, तो अधिकतर देखने को मिलती है। इसके बाद वायरल इन्फेक्शन होता है तो भी कोल्ड कफ की प्रॉब्लम, स्नीजिंग की प्रॉब्लम होती है। तो कोल्ड कफ में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जब कोल्ड कफ होगा, ठंड लगती है, सोर थ्रोट होता है, गले में इरिटेशन होती है, मसल्स क्रैपिंग होता है, विशेष करके काफ मसल्स में, बॉडी एक होता है, फटेगनेस होता है, बॉडी की फटेगनेस, थका थका, और इस तरह से स्टार्ट होता है। एलर्जेंस के भी कारण से ये चीज़ें बहुतायत होती है, चूँकि मुख्यली एलर्जेंस के कारण से ही होती है, क्योंकि वेदर जब चेंज होता है तो एलर्जेंस बाय द स्मेलिंग, कुछ ऐसी स्मेल्स हैं, कुछ ऐसी गंध है जिसके साथ में बॉडी रिएक्ट करती है। और ये स्मेलिंग विशेष करके रेनी सीजन से जब विंटर सीजन जब आता है उस टाइम में ये स्मेलिंग आती है। बहुत हमारे जो जल स्तर है, और विशेष करके पानी, जहाँ जल जमाव की समस्या हैं, जहाँ पर विशेष प्रकार से जीवाणु, बैक्टीरिया, वायरल ये पनपते हैं, और विशेष वनस्पतियों का प्राकट्य, वनस्पतियों का ग्रोथ रेनी सीजन में बहुतायत देखने को मिलता है, बहुतायत हो जाता है। चूँकि रेनी सीजन में और जब सनलाइट मिलता है तो अंकुरित होके और विभिन्न प्रकार की वनस्पतियाँ, जिसमें फ्लावर है, पत्तियों वाली बहुत सारी वनस्पतियाँ हैं, इन वनस्पतियों में से स्मेलिंग आती है। और इसके अलावा वातावरण में ड्रेन्स हैं, जहाँ पर गंदे पानी का बहाव हो रहा है, जहाँ ओपन नालियाँ हैं, जहाँ स्लम एरिया है, तो हम यात्रा के दौरान इन सब जगहों से यदि गुजरते हैं तो उसमें से बदबू, स्मेलिंग, कुछ ऐसी स्मेल जो विशेष करके बरसात के बाद, जब रेनी सीजन के बाद, जैसे विंटर सीजन जब ये प्रवेश होता है, इन करता है, तो शरद ऋतु का आगमन और इस क्रम में ये स्मेलिंग, ये एलर्जेंस बॉडी के साथ में रिएक्ट करके कोल्ड कफ की समस्या आ जाती है। कई मामलों में ये इन्फेक्टेड होता है और कई मामलों में नॉन इन्फेक्टेड भी कोल्ड कफ की समस्या आती है, जो 4-5 दिनों तक हमें परेशान करती है, फिर वो ठीक हो जाती है। लेकिन यदि कोल्ड कफ हो गया, स्नीजिंग हो रही है, फटिगनेस आ गया, बॉडी एक आ गया, तो उसमें बॉडी का टेम्परेचर भी वेरिएट कर जाता है। और उस क्रम में जब बॉडी का टेम्परेचर वेरिएट करता है, जब बॉडी एक हो जाती है, मसल्स क्रैम्पिंग हो जाती है, सोर थ्रोट हो जाता है, तो हम काफ़ी आक्रांत हो जाते हैं। और आक्रांत इतना हो जाते हैं, इरिटेट हो जाते हैं, और काफ़ी अनईजी, कष्टकारक महसूस होता है। अनईजीनेस के कंडीशन में तुरंत एक तरह की ये साइकोलॉजी बन गई है दर्शकों, लोगों की, कि तुरंत जो है कुछ हुआ, फीवर हुई, थोड़ा सा स्नीजिंग हुआ, कोल्ड कफ हुआ, तुरंत दवा की तरफ उनका रुझान, क्योंकि हर एक चीज़ में टैबलेट खाने की आदत हो गई है, सिरप पीने की आदत हो गई। अब ये क्या करते हैं कि किसी मेडिकल स्टोर से जाके एंटीपायरेटिक ड्रग लेके, और एंटीपायरेटिक एनाल्जेसिक ग्रुप का ड्रग लेकर खा लेते हैं। अब जैसे ही एनाल्जेसिक, एंटीपायरेटिक ड्रग खाया जाता है, तो जो कोल्ड कफ है, वो कोल्ड कफ हमारे फ्रंटल वीवर से लेके साइनस वीवर, जो साइनस पॉइंट्स हैं, ये जो स्थान है, ये साइनस पॉइंट्स है। आपने कभी स्कल देखा होगा, मृत्यु के बाद जो स्कल, जब स्किन, मसल्स वगैरह जब हट जाएगी, तो प्योर स्कल में आप देखे होंगे यहाँ पर छिद्रनुमा ये गर्त दिखाई देता है, गड्ढा गड्ढा दिखाई देता है। तो इसके भीतर प्लूरल कॉन्जेशन होता है, क्योंकि ये हॉलो प्लेस है। और जो भी हमारा फ्रंटल वीवर है, ये बॉडी जब रिएक्ट करती है तो
मेम्ब्रेन से अंदर की जो मेम्ब्रेन है उसमें रिएक्शन के कारण से फ्लूइड का सिक्रीशन होता है और ये सिक्रीशन कफ के रूप में, प्लूरा के रूप में बॉडी से बाहर आता है। ये नजल डिस्चार्ज के माध्यम से आए, कभी कभी ज़्यादा अतिरिक्त होने की वजह से आँखों के माध्यम से आंसू के रूप में भी आता है, या मुंह से आए। और ये पूरा ट्रेकिया, लंग्स एरिया से लेके हमारा जो फेफड़े का क्षेत्र है, जो फेफड़ा है, जो हमारी चेस्ट एरिया है, जो हमारी ब्रोंकाई है, वहाँ से भी प्लूरल का जो है कॉन्जेशन चालू हो जाता है यदि हमने किसी तरह से एंटीपायरेटिक एनाल्जेसिक ग्रुप की दवा ले ली। तो मैं कोल्ड कफ के बारे में ये बताना चाहता हूँ कि तुरंत यदि एनी हाउ व्हेन द सीजन विल गोइंग टू चेंज फ्रॉम वन सीजन टू नेक्स्ट सीजन, जैसे बरसात से ठंड, शरद ऋतु का जैसे आगमन हो रहा है, तो ये एक पीक पॉइंट होता है, एक मिड पॉइंट होता है जहाँ पर बॉडी जो है रिएक्ट करती है। कोल्ड कफ की समस्याएं ऑन जनरल भी बहुत ज़्यादा आती है, तो आप तुरंत जो है दवा का सेवन न करें। और विशेष करके एंटीपायरेटिक एनाल्जेसिक ग्रुप की यदि दवा आप ले लेते हैं तो सामूहिक रूप से एंटी एलर्जिक दवा ले लेते हैं तो सामूहिक रूप से आपको आराम तो मिल जाता है, लेकिन ये चीज़ें जब हुई है तो इसमें जितना भी हमारी बॉडी का जितना भी वेस्टेज है जो फ्लूइड के रूप में बाहर आना चाहिए, वो अंदर में कॉन्जेस्ट हो जाता है, जम जाता है। ये फ्रंटल फीवर, तो माथे में दर्द, माथे में भारीपन, चेस्ट पेन, यानी प्लूरल कॉन्जेशन यदि चेस्ट के अंदर हो गया तो वहाँ पर प्रॉब्लम आ जाती है। तो ये अब चेस्ट पेन, कफ कोल्ड और ड्राइनेस आ जाती है। उस समय सम टाइम यदि क्लिनिकल डायग्नोस में जब स्टेथो लगाते हैं तो एस्केपुलम एरिया में जब आप ब्रीदिंग करते हैं बाय माउथ तो उसमें व्हीजिंग जैसी साउंड भी आ जाती है, और ये व्हीजिंग ब्रोंकियल एज्मा में भी पाई जाती है। लेकिन कोल्ड कफ में भी कुछ पेशेंट्स के भीतर ये चीज़ें क्लिनिकल डायग्नोसिस में पाई जाती है, जिसका कारण है कि जैसे ही सर्दी हुई, जैसे ही कोल्ड कफ की प्रॉब्लम हुई और आपने इसके लिए मैनेजमेंट नहीं किया और तुरंत आप काउंटर से दवा लेकर खाना स्टार्ट किया, और वो दवाएं एंटीपायरेटिक, एनाल्जेसिक, एंटी एलर्जिक, ये दवाएं सेवन करना आपके लिए बहुत ही घातक सिद्ध हो जाता है। और फिर हेडेक, बॉडी एक और ज़्यादा बढ़ जाता है, एनोरेक्सिया, भूख का न लगना, इंसोम्निया, नींद का ना आना, और टेम्परेचर वेरिएट करके टेम्परेचर एबव 100-102 डिग्री जो है ये परसिस्ट करने लगता है बॉडी के भीतर। तो आपका बॉडी टेम्परेचर जो है वेरिएट करेगा, तो वो बॉडी टेम्परेचर वैसे बना रहता है। इसका कारण होता है कि जो प्लूरल, जो फ्लूइड है, वो फ्लूइड नजल डिस्चार्ज के माध्यम से, बक्कल कैविटी के माध्यम से, ट्रेकिया के माध्यम से, लंग्स एरिया से, फ्रंटल वीवर से, साइनस पॉइंट्स जहाँ पर हैं, साइनस एरिया से जो बाहर आना चाहिए, जो इन जगहों की जो गंदगी है उसको साफ करने के लिए कोल्ड कफ यदि हुआ है, बॉडी रिएक्ट करी है, और उसमें आपने एंटी एलर्जिक, एंटीपायरेटिक, एंटी एनाल्जेसिक आपने ड्रग का सेवन कर लिया, आपने इस प्लूरल का कॉन्जेस्ट कर लिया, आपने कॉन्जेशन कर लिया, इसको जमा दिया, और जिसके कारण से आपका टेम्परेचर परमानेंट हो जाता है, जिसके कारण आपको होपिंग कफ ये प्रॉब्लम आ जाती है, एनोरेक्सिया, इंसोम्निया, ये तमाम चीज़ें, क्योंकि उसमें मेटाबॉलिज्म आपका ऑलरेडी डिस्टर्ब हो जाएगा तो डाइजेशन ठीक से होगा नहीं, तो एनोरेक्सिया इज मस्ट बी प्रेजेंट। तो ये कोल्ड कफ में इस वीडियो लेक्चर में हम दर्शकों को, हम उन लोगों को, तमाम लोग जो हमारी कम्युनिटी के जो भी लोग हैं, उनको मैं अलर्ट करना चाहता हूं, उनको मैं इन्फॉर्म करना चाहता हूं कि कभी भी यदि वायरल इन्फेक्शन भी हो तो आप तुरंत एनाल्जेसिक ग्रुप, एंटी एलर्जिक ग्रुप की दवा न लें। हाँ, जिसको बार बार, जिसको क्रॉनिक
राइनाइटिस हो गई है, क्रोनिक एलर्जिक कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम है, या ब्रोंकियल एज्मा है, वो एक अलग विषय है, उसके लिए आप ट्रीटमेंट प्रॉपरली लें। लेकिन कोल्ड कफ स्नीजिंग बार बार यदि नहीं होता है, ये ऑन सीजनल है, यदि मौसम के चेंज होने के कारण से हुआ है और बहुत सामान्य सी स्थिति में विदाउट इन्फेक्टेड यदि कोल्ड कफ की प्रॉब्लम आई है ड्यू टू वेदर चेंजिंग, ड्यू टू क्लाइमेट चेंजिंग, ड्यू टू इन्वायरमेंटल फैक्टर, तो आप तुरंत दवा का सेवन न करें। आप 2-3 दिन तक मैनेजमेंट करें। और मैनेजमेंट इसमें यह है कि आपका प्लूरल जो है, आपका जो फ्लूइड है आपके बॉडी के भीतर, आपके लंग्स एरिया में, आपके फ्रंटल वीवर में, आपके साइनस एरिया में, इसका कंजेशन न होने पाए और इसका निष्कासन हो जाए, इसका एक्सपेक्टोरेंट हो जाए, ये बॉडी से बाहर निकल जाए, जिसके साथ आपके भीतर जमी हुई गंदगी को ये क्लीन अप कर देगा, साफ कर देगा। और फिर आप देखिएगा कि 1 हफ्ता के बाद, 10 दिन के बाद आप अपने को हेल्दी वेल्दी अच्छा महसूस करेंगे। यू फील टू मच बेटर आफ्टर कंप्लीट योर कोल्ड कफ। सो कोल्ड कफ ऑन जनरल ड्यू टू climatic changing, you never take any kind of antipyretic, anti-allergic or analgesic group of medicine by the counter anyhow। आप इसको न लें, ये आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत बेहतर होगा। तो धन्यवाद, आज के लिए इतना ही। फिर अगले एपिसोड में किसी नेक्स्ट टॉपिक पर बात करूँगा।